राम राम भाई सारे भैया ने। सुबह के 4 बज गए हैं और आप देख लो आगे अपने डेयरी फार्म में अपनी गाड़ का काम चल रहा है। देख लो कच्ची मिट्टी डाल रखी है गाड़ बनाना की। आगे साफ सफाई शुरू करांगे। पहले तो देख लो ये सुबह वहाँ जब के हाल करे पावा है गोबर का, ये गोबर उठा कर ना फिर और काम शुरू करांगे। पहले तो देख लो गोबर की साफ सफाई करके ना और फिर इनका आगे दाना चारा डालांगे। पहला काम अपना यूँ है स्टार्टिंग टाइम। ये देख लो तूड़ी डालनी शुरू कर दी है। तूड़ी डाल कर फिर इनका थोड़ा थोड़ा चून ला दिया करा। कोई भाई चोकर ला दे है, आप गेहूँ का आटा ला कर। हाँ ये देख लो अपना सारे पशुओं का तूड़ी डाला। हाँ शाम ने भिगो कर रख दिया इसने तूड़ी ने और फिर सुबह डाल कर न और फिर उसके ऊपर चून ला दिया और फिर आप कर दिया मिल्किंग शुरू। अपने सारे पशुओं में मिल्किंग शुरू करके मिल्किंग कंप्लीट होने के बाद में फिर आप इन्हें नुआवा। हाँ देख लो सारे पशु नुआना ही रहा, साफ सफाई भी कर हो जाओ साथ के साथ में और इन्हें नुआ भी दिया। हाँ सुबह सुबह डेली का काम अपना ही नुआने का। आज नुआने के बाद में भाई दोपहर में पशु बांध के 11 बजे आप चले गए थे। देख बच्चा ले गए रजबाए पे नुआने खातर। पानी था थोड़ा या मस्ती देख लो सारा की। आज इन भाई 1-1.5 घंटा खूब मस्ती करी है उधर तल रजबाए पे। ये देख लो थोड़ा सा पानी कम था, बच्चे देख लो कितनी मस्ती कर रहे हैं। और फिर आप ये भाई 3 बज गए हैं फिर अपना काम शुरू हो गया है। वैसे ले गई तालाब में। ये देख लो आड़े तूड़ी का स्टॉक अपना आड़े तूड़ी गिरांगे। तूड़ी गिर कर और ऊपर फिर फीड ला देंगे। फीड की बाल्टी धरी है, इनमें फीड भी होकर नर आड़े रख रखे सारा का। ये फीड लाने के बाद में देख लो 3:30 बजे फिर अपने पशु आ गए तालाब में। आज बाजे आने लग रहे हैं। अभी 4 बजे तक अपना दाना चारा खा लेंगे और फिर इनकी होगी मिल्किंग शुरू। ये देख लो भाई 2 आगे तो मन कर दी है अरे क्या लास्ट है इसकी मिल्किंग चल रही है। और फिर मिल्किंग करने के बाद हम अपनी भैंस लगी थी तालाब में 4:30 बजे। ये सीन है भाई 6 बजे का। अपनी और भैंस तो उस साइड तो आ गई थी, नई भैंस ले आए यहाँ तालाब में दूसरी साइड लेकर गई थी, इसने ले आया यहाँ फिर। और फिर भैंस बांध का आए पाछे घर। वो आज मिट्टी मिट्टी सरकावा थी, टाट डोवा थे, गाड़ पाड़ रखी है। फिर बच्चे की पार्टी करी भाई। इनते एक एक कुरकरा और ठंडे ले आए। हाँ ये देख लो इनकी पार्टी चल रही है खूब मस्ती तय। और यह क्लिप है भाई शाम 8 बजे की, रात के हो गए 8 बजे हैं। देख लो अपने सारे दाना चारा खा कर खड़े हैं। आज के अपनी वीडियो किसी लगी भाई सारे भाई लाइक शेयर कमेंट करियो और फॉलो करियो। अपने फेसबुक पर देखो तो यूट्यूब पर देखो, चैनल सब्सक्राइब करियो। धन्यवाद भाई वीडियो लास्ट तक देखने का।